ये कुछ बुरी आदतें हैं, हम डेली कर देते हैं और हमें कम महसूस होता है। फोन आपने करा है और आप ही पूछ रहे हो। हाँ जी, कौन बोल रहे हैं? नहीं शिवम भैया, ये बुरी आदत नहीं, ये अच्छी आदत होती है, ताकि पता चल जाए जिसको फोन किया उसी ने अटेंड किया या किसी और ने। लेकिन अगर आपके अंदर इतनी अक्ल होती तो ऐसी लॉजिकल वीडियो बनाते नहीं। रुको मैं आपको थोड़ा प्रैक्टिकली समझा देता हूँ। हेलो झोपड़ी वाले, आज क्लास बंक करेंगे, मस्त हुक्का फूकने जाएंगे, अच्छी अच्छी सेल्फी लेके इंस्टाग्राम पर स्टोरी लगाएंगे, एक दूसरे को रीमेंशन करेंगे। हुक्के वाली सेल्फी देख के रिया तो पट्टी जाएगी भाई। अरे बेटा, मैं झोपड़ी वाला नहीं, झोपड़ी वाले का बाप खोपड़ी वाला बोल रहा हूँ। आज ना स्कूल जाने की जरूरत है ना क्लासेस अटेंड करने की, क्योंकि मैं हुक्का लेके तुम्हारे घर ही आ रहा हूँ। अंकल अंकल, मुँह से निकल गई अंकल, माफ कर दो अंकल।